माओसिनराम और चेरापूंजी दुनिया की सबसे ज्यादा बारिश वाले स्थानों में शामिल, जहां बादल पहाड़ों को छूते हैं और हर मौसम प्रकृति की खूबसूरती बिखेर देता है। माओसिनराम की शांत पहाड़ियां, ठंडी हवाएं और चारों तरफ फैली हरियाली मन को एक अलग ही सुकून देती हैं। वहीं चेरापूंजी के झरने, धुंध और बारिश से भरी वादियां हर यात्री को अपनी ओर खींच लेती हैं। यह सिर्फ एक जगह नहीं, बल्कि प्रकृति का वो जादू है जहां बारिश भी एक खूबसूरत एहसास बन जाती है।